हेलो एवरीवन, कैसे हो। ये मेरा मॉर्निंग रूटीन। ये सुबह उठना, हमेशा मैं खाली पेट पानी पीती हूँ क्योंकि इससे मुझे बहुत अच्छा मिलता है। इसके बिना मेरा रूटीन ही नहीं है। फिर जैसे कि मैं वेट लॉस जर्नी पे हूँ तो आई यूजुअली हैव ग्रीन टी और क्यूमिन वाटर। ये मेरी पोस्ट वर्कआउट मील है। एंड फिर मैंने ये ऑर्डर करा था अपने लिए एक्सेसरी जो मुझे बहुत पसंद आई। ये मेरा लंच है, फुल मील। और यू गाइस कैन गेस दिस इज़ हम साथ साथ हैं। मैं कभी भी इसको देखने बैठ जाती हूँ जब आई एम आउट ऑफ माई जोन। सो आई लाइक। फिर मुझे इवनिंग में कहीं जाना था, सो आई ड्रेसन अप। फिर ये मेरी इवनिंग, गर्मी ही है यहाँ पे बहुत। फिर मेरा ये डिनर है डम्पलिंग्स। और लेट्स कॉल इट अ डे। बाय बाय।